तो जैसे कि इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा साउंड हो रहा है। इस तरह का कंडक्टर बहुत सारा साउंड आ रहा था, तो इसका स्लोप कैसे किया जाए इसके बारे में आज बात करेंगे। तो सबसे पहले इसका हम लोग को वोल्टेज चेक कर लेना है। तो इसका वोल्टेज हम लोग चेक कर लेते हैं। माइनस पे माइनस लगाया हूँ, प्लस पे प्लस कितना वोल्टेज आ रहा है, 216 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। तो 216 वोल्ट ये तो ठीक है। अब इसके हम लोग पावर तरफ चेक कर लेते हैं, पावर बोर्ड में कितना वोल्ट आ रहा है, ठीक है। अब जैसे पावर बॉक्स में आगे, पावर बॉक्स में कितना वोल्ट आ रहा है ये भी चेक कर लेता हूँ, ठीक है। तो पावर बॉक्स में भी उतना ही वोल्ट आ रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये मतलब सही है आपका, ठीक है। तो इसका कॉयल सही है, ठीक है, कॉयल का कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। कॉयल शॉर्ट वगैरह होने से वोल्टेज ज़्यादा कम बेसी हो जाता है, ठीक है। तो कॉयल इसका सही है, कोई प्रॉब्लम है। और इसका जैसे प्रॉब्लम जो क्या है, इसका अंदर में जो आयरन कोर है, ठीक है, उसमें जंग लग जाता है, क्योंकि इसका जो एयर जाने के लिए रहता है, ठीक है, उसमें बहुत सारा डस्ट वगैरह अंदर में भर जाता है, तो उस टाइम उसमें जंग लग जाता है। जंग लगने के कारण इस तरह का साउंड आता है ज़्यादातर, ठीक है। अधिकतर आपका यही प्रॉब्लम होता है कंडक्टर में, ठीक है, अंदर में जो है जंग लग जाता है। तो इसका केबल मैं रिमूव करूँगा, रिमूव करने के बाद इसको ओपन करूँगा, ठीक है। ओपन करने के बाद फिर इसको चेक करेंगे। तो इसमें स्क्रू टाइप का आता है, इस स्क्रू को हम लोग रिमूव कर लेते हैं, ठीक है। तो जैसे रिमूव कर लिया हूँ, ठीक है। तो आप देख लीजिए, जैसे यहाँ पर जंग लग गया है, ठीक है, यहाँ जंग लग गया है, यहाँ जंग लग गया, ठीक है, इसमें जंग लग गया, तो इसको क्लीन करना होगा, ठीक है। क्लीन करने के बाद ये ठीक हो जाएगा। और इसमें भी जैसे आपको नज़र शो हो रहा है हल्का हल्का, इसमें भी जंग लग गया, ठीक है, और इसमें भी हल्का हल्का जंग लग। तो ये तो आपका ऊपर से आसानी से ये क्लीन हो जाएगा, ठीक है। और इसका जो है अंदर में है, तो इसको निकालना होगा। तो निकालना होगा, जैसे इसको निकालना है, तो इसका वायर जो है अंदर से कनेक्शन है, और ये थोड़ा फिक्स रहता है, ये जानकारी होना चाहिए कैसे रिमूव करना है। ये फिक्स रहता है यहाँ, तो इसको जानकारी होना चाहिए कैसे रिमूव करना है। तो एक तरफ का रिमूव किया, अब दूसरा तरफ में रिमूव करता, ठीक है। तो इसको थोड़ा रिमूव करना पहले, ठीक है, उसके बाद इसको मारिएगा, ठीक है। अब ये आसानी से निकाल जाएगा, ठीक है। ये जो लॉक है ये हट गया है, इधर का भी हट गया, तो ये रिक आसानी से निकल जाएगा, ठीक है। तो जब ख़राब हो जाए तो ये आपको ले जाना है, ठीक है, ये ले जाना है। नहीं तो इस नंबर मॉडल का आपको ऑनलाइन परचेस करना होगा, क्योंकि एलएनटी का सामान ज़्यादा लोकल मार्केट में नहीं। अब जैसे इसको बाहर निकालना है, ठीक है, तो इधर से आप कुछ नहीं लगाना है, ये साइड से कुछ नहीं लगाना है, ठीक है। इसको पीछे से दिया हुआ है, ठीक है, ये दोनों दबाएंगे, आपका निकल जाएगा, ठीक है, ये आराम से निकल गया। तो अब इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ। इसे रिमूव करने का आवश्यकता नहीं है, ये यहाँ से आराम से हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे क्लीन हो गया पूरा, ठीक है, ये भी आपका क्लीन हो गया। अब बैठाते हैं। अब जैसे इसको मैं लगा ले रहा हूँ, ठीक है, अब ये जैसे लगा लिया, उसके बाद कॉइल को भी अच्छा से आपको बैठाना, ठीक है। जैसे आपको इस तरह से बैठाना है, उसके बाद इसको बैठाएं, तो ये आराम से बैठी है, ठीक है। ये निकालना है, साइड करके निकाले, इधर भी साइड करके निकाले, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसमें इसको बैठाइए। इसको बैठाने से पहले ये ध्यान रखना है, जैसे आपका एलएनटी का है, एलएनटी ऊपर दिखना चाहिए, ठीक है, और इस तरफ दिखना चाहिए। ऐसा नहीं कि इस तरफ इसको फिक्स कर दे, इस तरफ फिक्स करेंगे तो पूरा फिक्स नहीं होगा, ठीक है। तो आपको इस तरफ से फिक्स करना है, ठीक है, तो ये तब प्रॉपर फिक्स हो, ठीक है। तो जैसे कि देख लीजिए, ये प्रॉपर फिक्स हो गया, ठीक है। तो अब इसको टाइट किया जा रहा है। तो जैसे कि अभी कोई साउंड नहीं है, कोई साउंड नहीं है, ये ठीक हो गया, ठीक है। तो इस तरह का कुछ प्रॉब्लम होता है तो ये आराम से सलूशन हो जाएगा, ठीक है।
तो ये सोल्यूशन हो गया। तो आराम से आप कर सकते हैं इसका सोल्यूशन, ठीक है। ओल्ड वाला जो भी आपका कर सकते हैं आराम से इसका सोल्यूशन। तो वीडियो देखते देखते यदि आप यहाँ तक आ गया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। इस तरह का मैं वीडियो बनाते रहता हूँ। मैं BMS का ऑलरेडी बहुत वीडियो बना चुका हूँ, आप चेक कर सकते हैं, आई बटन में है एंड स्क्रीन में भी देख लीजिए। धन्यवाद।